हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है चंदन। आज मैं टाटा का टियागो गाड़ी आई है हमारे पास। ये गाड़ी मिसिंग कर रहा है। तो इतना ख़तरनाक मिसिंग पहली बार ऐसा हमने देखा है कि गाड़ी डांस पूरा कर रही है। तो गाड़ी को हमने स्टार्ट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, बाहर चल के इंजन दिखाता है आपको। तो ये टाटा का गाड़ी है टियागो। ये मिसिंग कर रहा है कैसा, आप देख सकते हैं। आप बताओ इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।